नमस्कार दोस्तों, स्वागत करता हूँ आप सभी का आपके अपने YouTube चैनल पे। तो इस वीडियो में हम देखेंगे, जैसे गाड़ी में दो फ़िल्टर होते हैं, एक फ़िल्टर इंजन के लिए दिया जाता है और दूसरा फ़िल्टर इधर एसी के लिए दिया जाता है। तो ये एसी के लिए दिया जाता है, इसीलिए मतलब ये यहाँ पे प्लेस होता है, इसी वजह से इसको कैबिन फ़िल्टर भी कहते हैं। तो इन दोनों फ़िल्टर को बहुत अच्छी तरीके से आप साफ़ रखिए। जैसे हमने अपनी गाड़ी का लगभग मान लीजिए 8-9 महीने से एसी फ़िल्टर नहीं साफ़ किया है, तो जिसकी वजह से जो एयर फ्लो है गाड़ी का वो कम हो जाता है। वो अभी मैं आपको दिखा देता हूँ कि एयर फ्लो गाड़ी का कम हो चुका है। तो ये दोनों फ़िल्टर ऐसी चीज़ें हैं जो आप इसको बहुत अच्छी तरीके से क्लीन करते रहिए। अब से फ़िलहाल मैं इसको रेगुलर बेसिस पे महीने पर भी इन दोनों को क्लीन करते रहूँगा। तो इस वीडियो में देखते हैं, मैं आपको दोनों फ़िल्टर साफ़ करके दिखाता हूँ। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो जैसा आप देख सकते हैं, जो एयर फ्लो है अभी 1 पे है, 2, 3, 4, लेकिन ये जो भी मतलब एयर फ्लो है वो इतना नहीं है। और दूसरी चीज़ ये भी है कि अगर आपके जो फ़िल्टर होंगे अगर वो गंदे हो जाएंगे तो आपकी गाड़ी जो अंदर से स्मेल आने लगेगी, गंदी स्मेल आने लगेगी। तो इसको निकालने का तरीका क्या है कि इसको सबसे पहले आपको खोल लेना है और इसके अंदर अगर कोई सामान रखा है, जैसे अभी इसमें रखा हुआ है, तो हमको इसको निकाल लेना है। लेकिन ये सामान इतना भारी नहीं है कि जिससे कोई दिक्कत हो, तो मैं मतलब इसको ऐसे ही निकाल लेता हूँ। अगर आपके इसमें ग्लव बॉक्स में कुछ भारी सामान रखा है तो आप इसको ज़रूर निकाल लें। इसको निकालने का तरीका क्या है कि इसमें दो लॉक लगे रहते हैं, ये भी रबड़ या प्लास्टिक के लगे रहते हैं, एक इस साइड पे एक इस साइड पे। तो इनको निकालने के लिए आपको क्या करना है, तो आपको करना क्या है कि इन दोनों लॉक को थोड़ा सा हटाने के लिए इसको इस तरीके से दोनों तरफ से प्रेस करना है और इसको बाहर की तरफ खींच लेना है। तो जैसा मैं करके दिखाता हूँ। तो ये है आपका ग्लव बॉक्स जो निकल चुका है। ये देखिए, इससे ये भी थोड़ा सा गंदा है, इसको इससे वैसे मतलब नहीं है, आप चाहो तो इसको साफ़ कर लो, नहीं तो रहने दो। इसको रख देते हैं पीछे। थोड़ा इधर से दिखाओ। तो ये रहा आपका, देखिए यहाँ पे और लगा होता है आपका एयर फिल्टर, यहाँ पे अप लिखा है, इसका मतलब मैं भी आपको दिखा देता हूँ। ये क्लिप को आप इस तरीके से दबा लीजिए और सेम इसी तरीके की क्लिप इधर भी होगी, तो उसको भी आप इसी तरीके से दबा लीजिए। ये देखिए, ये आपका इस तरीके से निकल जाएगा, ये रही क्लिप। और इसको समझने के लिए आप ऐसा समझ सकते हैं, देखिए यहाँ पे अप लिखा हुआ है, इसका मतलब है कि इसको मुझे इसी तरीके से लगाना है, इसको इस तरीके से नहीं लगा देना है। तो इसको ऐसे रख दीजिए। ये रहा आपका एयर फिल्टर। एयर फिल्टर को निकालने का तरीका बिल्कुल नॉर्मल सा है, इसको आप बस ऐसे पकड़ के और ऐसे निकाल लीजिए। कितना साफ है, ये देखिए, यहाँ पे ये जो अपना एयर फिल्टर है बहुत ज़्यादा गंदा है, अभी मैं आपको बाहर भी ले जाकर दिखा दूंगा। तो फिलहाल हम इसको साफ़ कैसे करने वाले हैं, मैं इसको साफ़ करूँगा अपनी जो साइकिल में हवा भरने वाली पंप होती है उससे मैं फ़िलहाल इसको साफ़ करूँगा। और कोशिश करूँगा कि अगर वैक्यूम क्लीनर भी लगा के इसको सॉल्व कर लूँगा, मतलब साफ़ कर लूँगा। और अगर आपके पास इन दोनों सुविधा नहीं है तो इसको हल्का सा पटक के भी आप साफ़ कर सकते हैं, लेकिन इतना मत पटकें कि ये फट जाए। तो क्योंकि ये थोड़ा टिश्यू पेपर का बना होता है, इसी वजह से थोड़ा सा प्रिकॉशन ज़रूर रखें। तो चलिए आपको मैं अंदर दिखा देता हूँ कि यहाँ पे होता क्या है। ये देखिए, यहाँ पे ये रही आपकी, यहीं से आपकी एयर अंदर आती है, ये रही। तो इसी वजह से इसको साफ़ रखना बहुत ज़रूरी है। तो चलिए बाहर चलते हैं। ये देखिए, जो स्लॉट्स हैं ये बहुत गंदे हैं, तो इसको आप ज़रूर से ज़रूर साफ़ कर लें अच्छे तरीके से। तो फ्रेंड्स, ये हम अपना फ़िल्टर देखो साफ़ कर चुके हैं, लेकिन ये फ़िलहाल इतना गंदा हो चुका है कि ये इतना साफ़ नहीं हो रहा है। मेरे को इसको बदलवाना पड़ेगा। तो लगभग 1 महीने के बाद मेरे को गाड़ी की सर्विस करवानी है, तो उसी में मैं इस फ़िल्टर को बदलवा दूँगा। तो चलिए फिर से इसको लगा देते हैं।
ये देखिए आपको लगाना कैसे है, यहाँ पे लिखा हुआ है अप। अप का मतलब है कि इसको आपको इसी तरीके से अंदर पुश कर देना है। ये देखिए ये दो नोक आपको नॉब जो दिख रही हैं, इसको आप हल्का सा उठाइए और इसको इस तरीके से नीचे कर दीजिए। अब इसको आप ऐसे प्रेस कर दीजिए, इधर का भी और इधर का भी। तो ये आपका लग चुका है। तो फ्रेंड्स अब हमको सिर्फ ये ग्लव बॉक्स लगाना है। ग्लव बॉक्स में आपको ये जो दो स्लॉट दिख रहे हैं, इनको सिर्फ ये इन दोनों खानों में लगा के आपको बैठा देना है। ये देखो, एक दोनों इस तरीके से देखिए बन गए। अब इसी तरीके से आपको सिर्फ इसको हल्का सा अंदर प्रेस करके ये दोनों नॉब इसके अंदर चले जाएंगे, जैसे मैं दिखा देता हूँ। ये देखो फ्रेंड्स, अब ये बैठ चुका है आपका पूरा। इसको बंद भी कर सकते हो, ठीक है। तो ये आपका देखिए बन गया पूरा। तो फ्रेंड्स जैसा आपने देखा कि हमने जो कैबिन का एयर फिल्टर होता है उसको देखिए पूरी तरीके से साफ़ कर दिया। अब हालांकि ये इतना गंदा था कि इससे ज़्यादा साफ़ नहीं हो सकता था, इसीलिए अब हमने इसको पूरा लगा दिया है। बाकी हम इसका जो एयर फिल्टर उसको बदलवाएंगे। तो इस वीडियो में इतना ही। बाकी जो इंजन के लिए जो फ़िल्टर आगे दिया रहता है एयर फिल्टर, उसको हम बदलेंगे अगली वीडियो में। तो तब तक के लिए वीडियो को पूरा देखने के लिए आपका धन्यवाद। और प्लीज़ वीडियो को आप अगर आपको अच्छी लगी हो तो आप शेयर कर सकते हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो चलिए फ्रेंड्स, धन्यवाद।